एक स्टार्टिंग का, वो हम लोग हमेशा करते हैं। एक स्टार्टिंग का अटेंडेंस ले रहा हूँ मैं, डाउनलोड अटेंडेंस शीट। थोड़ा सा नेट स्लो है आज कॉलेज का, क्या प्रॉब्लम है मालूम नहीं। एक मिनट, हाँ थोड़ा सा रिस्पांस नहीं दे रहे, है ना। हाँ सो इट शुड इमीजिएटली डू दैट, बट लेट अस सी। नाउ आई हैव स्टार्टेड द रिकॉर्डिंग, सो अगेन आई विल शेयर दैट दिस वन। जस्ट अ मिनट, या इट ऑन द डेस्कटॉप ओनली। सो दिस इज दिस इज एक्चुअली द सेंसर, ओके, विच इज केप्ट इन टच विद द डायमेंशन विच इज टू बी मेजर्ड। एंड नाउ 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 दिस व्हाट आर वेरियस मोमेंट, दिस कैन बी मूव्ड अप एंड डाउन। जेड प्लस, हेलो समबडी, अरे बेटा जरा बंद करो ना, इसका तो ओपन रह गया वो, ये हाँ क्या करे। माइक माइक जरा बंद करो बच्चों को, समबडी माइक माइक बंद करो ना। रिलेशन और कॉन्ट्रैक्टर ना, हेलो हेलो, तुझे पासवर्ड पार्थ, तेरा माइक ओपन है। हेलो निशा एक कैपिटल, अरे सो इसका तो माइक ओपन है शायद। 20 सर, इसको भी आइडिया नहीं है लगता है, वो थोड़ा दूर रहेगा। सर आप म्यूट कर दो। अच्छा ना, हां आप म्यूट कर दो सबको। अनिल सर कॉन्ट्रैक्टर हूँ ना मैं, नहीं बता रहा हूँ गलत पासवर्ड बता रहा हूँ। 2021 जैसो हाँ, तो म्यूट कर म्यूट करने का इधर है ना ये, नहीं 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 एक मिनट कहाँ है वो म्यूट करने का सबको। 18 इसका एट द रेट 18 19 सर, वो ऊपर तीन डॉट वाला आइकन है ना वहाँ पे। हाँ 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 ठीक, हाँ म्यूट ऑल ना। 18 19 हेलो, हाँ हो गया ना म्यूट ऑल, म्यूट एवरीवन, दिस विल म्यूट एवरीवन इन मीटिंग। ओके सो ये हो गया, म्यूट हो गया, ठीक है। नाउ वी विल सी, सॉरी या सो आर यू गेटिंग द माय वॉइस ना। हेलो एक फीडबैक दे दो, क्या टोटल सिस्टम बंद हो गया? हाँ सर, हाँ यू आर गेटिंग, वेरी नाइस वेरी नाइस। सो दिस प्रोब है ना एक्स प्लस इन दिस डायरेक्शन, सो दिस एक्स दिस इज एक्चुअली द डिस्प्ले यूनिट। हियर यू विल फाइंड एक्स, हाउ मच एक्स इन द एक्स डायरेक्शन दैट प्रोब इज गोइंग, दैट इट इज शोइंग। सो इफ दैट वर्क पीस इज ऑफ दिस पर्टिकुलर शेप हियर, सो यू गो फ्रॉम वन एंड टू अनदर एंड एक्स, सो दैट अर्लियर रीडिंग इफ इट इज सेट टू जीरो, then you go to the next end and that much x here you will be able to see how much x it has gone. Then y, that is the cross direction, means if this is a longitudinal direction, then cross direction you can see this slide will move in the cross direction, and this much is the range, you can see how much it is protruding this part. So that y plus and y minus, and z plus and z minus is actually, this is z plus, that is it is going in up direction, and down it is coming, this is y direction. Now in some coordinate measuring machine there is a facility where there is a rotary table just below this, so it is giving r theta combination also, means now it is this particular machine is giving x plus x minus x plus x minus, y plus y minus, z plus z minus, and just below that it is a polar coordinate, means this particular r theta combination is also available. Sometimes it is available with the tool, means that is available with the probe, and sometimes it is available with the job. Okay, so that fourth line is for r theta combination, that is polar coordinate. Okay, and earlier three are for Cartesian, x plus x minus, y plus y minus, z plus z minus. Another versions we will see here, that this person is showing. See x plus x minus, this motion it is given by this is a gantry type, means dekho ye pura slide hai na, ye slide pe ghum raha hai aage piche, x plus x minus, then y plus y minus ke liye isko ye direction mein ghumega. You can see this arrow, मैं जो कर्सर घुमा रहा हूँ ना उससे मालूम पड़ेगा, ये जो पर्टिकुलर है ना x plus x y minus, ये लॉन्ग डिस्टेंस मीन एंटायर प्लेटफॉर्म, दैट वन दिस वन एंड दिस वन, दैट एंटायर बॉडी विल मूव
in x plus x minus direction, just like the train, that big crane, EOT crane, big overhead crane moves like that. And this entire, this unit, this subunit, this moves y plus y minus, and this particular in between this spindle, this is moving in this direction. This is slide basically, not spindle. If it is rotary, then we can call spindle, and this slide will move in this direction, z plus z minus. So see the complication of this job. So that dimension can be measured. One reference we have to select in this job, one reference you have to select, that is 0 0, and from that reference all these dimensions are measured, and in the drawing also that reference is given, and from that reference all dimensions are measured. Now whether after manufacturing it is achieved or not, that is done by this particular machine. And this sensor is very important. It is not actually, it is a touch probe also, but in modern CMM, that is in coordinate measuring machine of modern CMM, it is not touch probe. It is giving, when it reaches to the job up to certain distance, very small distance, it is a part of MM. When it is coming close to that distance, suddenly the light glows. Due to that induction, that light glows. It means अभी आपको रुकना है, आपको actually touch करना नहीं. तो touch probe के वजह से probe भी खराब नहीं होगा आपको, और आपका distance भी accurate आएगा. So that distance is compensated in that drawing. आप बोलेंगे touch नहीं किया तो वो accurate कैसा आएगा? But when it is keeping constant distance with the first point and again constant distance with second, तो वही distance आप measure कर रहे, आप जो direct touch probe से भी आपको मिल जाएगा, वही distance आप यहाँ पे भी measure कर रहे हो, क्योंकि दोनों जो reference point है और एंड पॉइंट है, दोनों के लिए आप सेंसर का डिस्टेंस उतना ही रख रहे हो, तो द रिजल्ट इज सेम. सो दैट दिस इज आल्सो वन वर्जन. अलग अलग डिजाइन अवेलेबल है. ये देखो, ये बड़े साइज का सीएमएम में भी है. सो दिस इज अ वेरी बिग साइज. ये छोटे साइज का सीएमएम है, ये बड़े साइज का सीएमएम है. देखो, दिस एंटायर बॉडी, दिस एंटायर प्लेटफॉर्म इज मूविंग ओवर दिस एक्स. सीधो कॉलम, एक सपोर्ट है, दूसरा सपोर्ट, तीसरा. तो ये x प्लस x माइनस, ये देखो, ये बड़ा, मतलब पूरा क्रेन लाइक स्ट्रक्चर, इट इज मूविंग x प्लस x माइनस. देन दिस स्ट्रक्चर व्हिच इज मूविंग ऑन क्रॉस रेल. सो दिस इज द एक्चुअली द क्रॉस रेल और ब्रिज, यू कैन से. ये ब्रिज पे ये क्रॉस ऐसा x प्लस x माइनस घूम रहा है, और ये जेड. सो दिस आर्म इज मूविंग अप एंड डाउन. तो ये आदमी का साइज देखो और मशीन का साइज देखो. सो सीएमएम इज अवेलेबल इन स्मॉल साइज टू लार्ज साइज. ये जो उसने ये जो दिखाया ना, ये मॉडल, ये एक्चुअली इधर दिखाया है, फिर से यही मॉडल है. तो ये कंपनी कौन सा था एक्चुअली, फ्रॉम यूरोप्स बिगेस्ट टू इट्स मोस्ट सक्सेसफुल सीएमएम, बेंडिक्स नाम का एक कंपनी था, और डिया नाम का एक था. दैट्स अ वेरी बिग कंपनी. अलग अलग उसके जो वर्जन है सीएमएम के, ये उन्होंने दिखाया. द सीएमएम अवेलेबल विद डिफरेंट वर्जन्स, और उसके जो डिजाइन है, ओमेगा, गामा, मिस्ट्रल, स्विफ्ट, एफडीजे, ऐसा उन्होंने, उनके पास अलग अलग डिजाइन है. तो पुराने टाइम में जब ये मैंने इसके लिए अभी लेटेस्ट आपके लिए ये ढूंढा नया नेट वगैरह, क्योंकि ये मेरे पुराने नोट्स में से है. उस जमाने में नेट नहीं था, इंटरनेट वगैरह ये सब 2003 के बाद आया अपने पास, जब अपने वो पीएम कौन थे इनके अमेरिका के, वो टाइम कौन थे रे वो 2003 में, एकदम रॉयल माने गए जिन्होंने इंडियन लोगों को सर्विस दी, वो कौन, वो ओबामा के पहले कौन था, क्लिंटन के टाइम में अपने पास सब आ गया, नेट्स वगैरह तेजी से, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड्स वगैरह. तो ये मेरे पुराने नोट्स में से, वो टाइम मैगजीन्स आता था, तो ये मैगजीन्स में से हमने ये सब ले लिए, और उसके फोटोज आपके लिए सब ले लिए. जस्ट अ मिनट, हाँ इसको छोटा करता हूँ थोड़ा. हाँ कोऑर्डिनेट मेजरिंग मशीन, सो यू कैन सी दिस वेरियस वर्शंस, डिया इट इज. EMT का ही है. देन यू हैव
see how this display unit looks like. You can see here how this X, Y, Z and W. W means R theta ke liye, rotary R theta coordinate, polar coordinate. ये कार्टेशियन पहले तीन और लास्ट वाला है वो पोलर के लिए. और ये डायमेंशन आपके कितने आए, क्या मैनुअल कंट्रोल, ये आपका है यहाँ पे. देन यू हैव दिस डिस्प्ले यूनिट. सो दिस वाज अबाउट कोऑर्डिनेटेड मेजरिंग मशीन वेयर यू कैन मेजर ऑल द थ्री डायमेंशन इन द ऑल द थ्री डायरेक्शन, एक्स प्लस एक्स वाई, वाई प्लस वाई माइनस, जेड प्लस जेड माइनस एंड आर थीटा कॉम्बिनेशन. सो this was about coordinate measuring machine. Now we will see optical profile projector. Optical profile projector we have in our laboratory. Earlier we had of Mitutoyo, then we had taken one company, Spectron. Now I don't know at present which new one Doresar has purchased, so that is not operated by me yet. So apna jab college kholega to hum log uska operate karke dekhenge. To ye generally isme kya rehte hain कि आपका यहाँ पे आपका जो इंस्ट्रूमेंट, जो भी आपका ऑब्जेक्ट देखना है वो मैग्नीफाई करके ये स्क्रीन पे आ जाता है. ऑप्टिकल इससे आपका जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उससे बड़ा होके रिफ्लेक्ट होके वो स्क्रीन पे आएगा. तो जो भी आपको कंपोनेंट देखना है उसका आउटर शेप यहाँ पे आप देख सकते हैं. और कोई सरफेस है उसके ऊपर हम रिफ्लेक्ट करके लाइट डालते हैं और वो रिफ्लेक्ट करके वो सरफेस कैसा ऐसा भी देख सकते हैं. पहले ज़माने में हम लोग ऐसा कॉइन रखते थे और वो कॉइन पे क्या क्या लिखा है क्या नहीं वो सब ऐसा बड़ा स्केल पे दिखते थे. मतलब जस्ट टू शो यू ओनली द सरफेस दैट जो भी रिफ्लेक्ट करने वाला सरफेस है इट शुड बी थोड़ा उसका पॉलिश अच्छा होना जरूरी है. एकदम रफ है तो भी नहीं आएगा. अपना कॉइन का दिखता था, कॉइन पे रिफ्लेक्ट करके ऊपर लाइट छोड़ते थे और वो रिफ्लेक्शन करके कॉइन पे क्या क्या है वो पूरा हम लोग बड़े साइज में पढ़ सकते थे. तो कोई छोटा सा शिलालेख है या कोई ऐसा स्मॉल साइज का कॉम्पोनेंट है या वॉच रिपेयरिंग वालों के पास भी रहता है कभी कभी. एग्जैक्टली गियर का कुछ शेप चेंज हो गया, कुछ हो गया, वॉर्न आउट हो गया, ये वो इस पे मालूम पड़ता है क्योंकि स्मॉल टाइनी गियर्स आर देयर. तो वो उसके पास अपना माइक्रोस्कोप भी रहता है. लेकिन जब एक्यूरेट मैन्युफैक्चरिंग वगैरह करना है आपको, वॉच मैन्युफैक्चरिंग वगैरह, तो उसके इंस्पेक्शन में ये प्रोफाइल प्रोजेक्टर हमेशा रहता है. तो इसमें क्या रहता है एक्चुअली, यहाँ पे हम लोग रखते हैं अपना ऑब्जेक्ट. ये ग्लास रहता है, नीचे से एक लाइट सोर्स है, यहाँ से ऐसा आएगा, यह ऑब्जेक्टिव से यहाँ पे आएगा, फिर पीछे जाएगा, यहाँ पे 45 डिग्री पे एक मिरर है, वहाँ से यहाँ पे आएगा, यहाँ एक 45 डिग्री का मिरर है और वो आके फिर यहाँ पे आपके यहाँ पे डिस्प्ले होगा. बीच में एक ग्रीन फ्री फिल्टर रहेगा, ग्रीन कलर का एक कांच, तो वो जो भी लाइट है वो एक ग्रीन शेड बाहर आएगा. पीछे से लाइट आए तो अपने को बाहर का पूरा शेडो दिखेगा और ऊपर से लाइट आए तो सरफेस पे जो भी सब लिखा है वो भी दिखेगा. तो रिफ्लेक्टर टाइप भी है और पीछे से शेडो भी, मतलब पीछे से लाइट है तो आपको वो पूरा आउटर शेप जो है वो भी दिखेगा. तो ये गियर्स, थ्रेड्स, इसका पिच मेजर करने के लिए वगैरह ये यूज़ होता है, एंगल मेजर करने के लिए भी यूज़ होता है. कोई फ्लैट सरफेस, ऐसा फ्लैट शीट मेटल टाइप कोई जॉब है उसका एंगल मेजर करना है तो इधर ये एक रोटरी स्केल भी रहता है. तो पहले हम लोग एक ब्लेड लेते थे अपना, ब्लेड के डायमेंशन सब यहाँ पे हम लोग मेजर कर सकते. एक ब्लेड रखते थे और ब्लेड का अलग अलग डायमेंशन, उसका प्रोफाइल निकल के उसका एंगल कितना है, वो बीच का पोर्शन उसका एंगल कितना है, क्योंकि वो इसमें रखने के लिए एक वी रहता है ना ब्लेड में, अंदर वी टाइप का. आपने ब्लेड देखो आप लोग, उसमें बीच में एक थोड़ा सा ऐसा वी रहता है, 19-20 डिग्री एक एंगल रहेगा, वो हम लोग यहाँ पे मेजर कर सकते हैं. तो वो हम लोग जो दाढ़ी का ये करते हैं ना, वो आप तो आपके रेडीमेड ही आते हैं सब, लेकिन वो पुराने वाले थे ना, वो दो स्टेम, वो दोनों वो वी में बराबर परफेक्ट बैठेंगे अपना दाढ़ी करने का जो ये रहता है वो ब्रश उसमें. तो वो स्पेसिंग बराबर उसमें बैठने के लिए भी एक वी रहते बीच में. अभी यहाँ मेरे पास ब्लेड है क्या, मैं दिखाता हूँ आपको एक मिनट ना. ये तो इसके डायमेंशन हम लोग मेजर करते थे, आपको मालूम नहीं है अभी ये देखो ये दोनों है ना वी बराबर दिख रहे क्या बच्चों. ये मैं कैमरे के सामने हूँ ना, बराबर दिख रहा है क्या, देखो ये वाला ये जो वी एंगल, ये छोटा वी एंगल, बीच का सर्कल कितना है, ये डायमेंशन पहले मेजर करने के लिए हम देते थे. अभी वो ऑप्टिकल प्रोफाइल प्रोजेक्टर उसकी कंडीशंस
हमको देखनी पड़ेगी, ये आपको दिखा। तो ये अलग अलग डायमेंशन ये बड़ा करके दिखता है, 10x मैग्निफिकेशन एंड 25x मैग्निफिकेशन सच लेंसेस आर अवेलेबल मोस्टली ऑप्टिकल प्रोफाइल प्रोजेक्टर में, जो ये साइज का है छोटे साइज का, जो अपने कॉलेज में भी है ऐसा वर्टिकल, तो 10x का ज़्यादा यूज होता है, 25x भी अवेलेबल है। 25x इज मोर कॉमन, 25x मैग्निफिकेशन एंड 50x मैग्निफिकेशन इज अवेलेबल मोर इन टूल मेकर माइक्रोस्कोप। नमस्कार, एक मिनट, तुझा सोमवार असतो का तू? तू रोज आहे? नाही, मागच्या बुधवारी आम्ही दोन्ही वेळा येऊन गेलो, त्यावेळेला काही दिसला नाही तो। बर बर, ठीक आहे, जरा पुसून वगैरे घे सगळं, थोडं थोडं धूळ तिथं मारलंय का आधी, म्हणूनच स्वच्छ दिसते। ठीक आहे, ठीक, ओके, सो दिस इज दॅट 3D फिगर अँड व्हेरियस यू कॅन सी हिअर व्हेरियस नंबर्स आर गिव्हन अँड द नेम ऑफ दिस पार्ट इज गिव्हन हिअर, दॅट्स वाय आय हॅव टेकन दिस इज दिस फ्रॉम इंटरनेट। ओके, बुक मे बी ऐसे सिमिलर फिगर है, 2D फिगर है। अभी देखो ये अपने आरके जैन का फिगर है, ऑप्टिकल रे डायग्राम ऑफ ऑप्टिकल प्रोजेक्टर। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये कैसा रहता है, यहाँ पे एक लाइट सोर्स है, यहाँ पे ये आरके जैन का फिगर है, ये आरके जैन का अपना ये जो बुक है ना, ये पूरा ये आरके जैन का, ये यू कैन सी दिस आरके जैन बुक। सो ये बुक में अपने अभी ये बुक घर में लेके जाना बहुत वजन होता है, इसलिए मैं यहीं रखता हूँ, हमेशा यहाँ पे ओपन ही रहता है आप लोगों के लिए, अभी कोरोना टाइम है इसलिए, नहीं तो मैं यहीं रखता हूँ बच्चों के सामने, हमेशा दो चेयर मेरे रहते हैं टेबल के सामने, बच्चे आके कभी भी अपना देख सकते हैं, पीपी को आपको देखा ये वैसा स्टाइल में। तो ये सेम फिगर है ना, ये आर के जैन में अंदर बुक में। तो ये कैसे, देखो ये लाइट सोर्स यहाँ से आएगा, ये कॉलिमेटिंग लेंस है, कंडेंसर लेंस है यहाँ पे आएगा। सो दिस इज इल्यूमिनेटिंग मिरर। नमस्कार नमस्कार, इल्यूमिनेटिंग मिरर है, तो इल्यूमिनेटिंग मिरर से ऐसा आके ये रेज यहाँ पे जाएगा, और आपका जो जॉब रखना है ना, वो जॉब यहाँ पे रखा है। सो दिस इज अ ग्लास स्टेज प्लेट यहाँ पे लिखा है, देखो इन्होंने, थोड़ा सा मैं बड़ा करता हूँ, तो ये जो लिखा है वो थोड़ा सा आपको, एक मिनट, क्या हो रहा है भाई, ये बहुत ही बड़ा हो गया लगता है, जस्ट अ मिनट, हाँ, ग्लास स्टेज प्लेट, ओके, यहाँ पे लिखा है, और यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट से रेज निकलेगा, और यहाँ पे प्रोजेक्शन लेंस है आपका, ये जो सब अंदर का पार्ट दिखा है इन्होंने, प्रोजेक्शन लेंस, और इसमें इधर एक प्रिज्म रहेगा, प्रिज्म, तो इस प्रिज्म से आपका रिफ्लेक्ट होके ऐसा थोड़ा सा ये बड़ा हो जाएगा, ऐसा साइज उसका थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा ये प्रिज्म में। अब ये इधर बड़ा होने के बाद इधर है आपका रिफ्लेक्टर से, रिफ्लेक्टर मिरर 45 डिग्री, तो ये 45 डिग्री होने के कारण बराबर 90 डिग्री में वर्टिकल जाएगा, ये भी 45 डिग्री है, ऐसा मिरर अंदर रहेगा, और यहाँ से आपका स्क्रीन पे आपको बड़ा होके दिखेगा। बेसिकली यह जो प्रोजेक्शन लेंस है ना, और यहाँ पे एक मैग्नीफाइंग लेंस भी रहता है, तो मैग्नीफाइंग लेंस एंड प्रिज्म, इसका कॉम्बिनेशन लेके आपको जितना उसको मैग्नीफाई करना है 10x या 25x, सो यहाँ पे जो आपका ऑब्जेक्टिव लेंस का जो पावर है उसके ऊपर डिपेंड है कि आपको साइज कितना बड़ा दिखना। तो कभी कभी क्या होता है कि 25x एंड 10x मैग्नीफिकेशन में से एक हमको सुटेबल रहता है, ज़्यादा बड़ा भी इमेज दिखना, देखो अभी फॉर एग्जांपल यही इमेज इतना बड़ा हो गया अपना, एक स्क्रीन में नहीं बैठ रहा है, तो हमको कभी कभी 10x मैग्नीफिकेशन यानी थोड़ा छोटा इमेज भी सुटेबल रहता है। तो ये फैसिलिटी उन्होंने दे दी है कि ऑब्जेक्टिव लेंस है 10x या 25x, ये दोनों हम लोग इस सिलेंडर में बैठा सकते हैं, तो दैट फैसिलिटी अवेलेबल। तो थोड़ा इसको छोटा करता हूँ मैं अभी, ये दिखेगा, ये देखो, और ये आपका जो ऑप्टिकल रे डायग्राम है, इसी का डिस्क्रिप्शन अभी जो मैंने आपको बताया ये सब बाद में बुक्स में दिए है। सो वी विल वेट कि हम लोग, हाँ बोलना, आप स्लाइड शेयर कर दीजिए ना, स्लाइड, हाँ हाँ हाँ, आपने उस दिन बोला था स्लाइड, हाँ लास्ट टाइम तो बोला, मेरे को याद आया, करंट स्लाइड सेकंड, फ्रॉम करंट स्लाइड सेकंड वाला, हाँ यस यस, ये अच्छा दिख रहा है ना अभी, हाँ हाँ, तो इसके पहले वाला ये 3D फिगर था आइसोमेट्रिक, ये देखो इसमें सब पार्ट्स आपको मालूम पड़ते हैं, और आप राइट साइड से अगर देखने लगे तो आपको वो कैसा दिखेगा,
ये यहाँ पे है देखो, ये फिगर आर के जैन का है अपना टेक्स्ट बुक का, और इसके आगे और एक मैंने ये दो व्यूज उसके, ये जो हमने इधर देखा ना, ये फ्रंट व्यू या फिर ऐसा बोलो ये, हाँ ये फ्रंट व्यू ये साइड व्यू, तो आप ये देखो फ्रंट व्यू और साइड व्यू, ये ऑप्टिकल इसके पूरे देखा है। और इन्होंने एक्चुअली डायमेंशंस भी दिए हैं यहाँ पे, मतलब मैंने ये कहाँ से लिया मालूम है क्या, एक कंपनी के कैटलॉग से ले लिया, तो उनके वो डायमेंशंस है, मीन्स देयर प्रोडक्ट इज अवेलेबल। ये देखो 1093 बोले तो कितना हो गया, एक मीटर का हाइट हो गया ये, एक मीटर का। और ये विड्थ वगैरह आप ये देखो इसका, ये जो है डेप्थ कितना है 706 यानी 700 mm का, यानी आप साइज समझ गए इसके कितने हैं, देखे एक मीटर का हाइट 700 mm का डेप, और ये थोड़ा सा कम है 400 mm का वाइड, मतलब अपने फ्रंट में 400 mm का, मतलब लगभग ये कितना साइज दिख रहा है मालूम है क्या, अपना हार्डनेस टेस्टिंग मशीन है ना वैसा साइज है ये, उतना ही साइज में आता है। तो सो दिस इज अवेलेबल इन दिस सीरीज, दिस इज वन डिजाइन ऑप्टिकल प्रोफाइल प्रोजेक्टर। यहाँ पे जो छोटा सा पार्ट रखा है शीट मेटल, उसका जो होल साइज है वो बड़े होके दिख रहे हैं, एक्चुअली पार्ट बहुत छोटा सा टाइनी है, टाइनी पार्ट है, लेकिन उसका बड़ा होके दिख रहा है। और यहाँ पे स्केल रहता है, ये ऑप्टिकल प्रोफाइल पे लीनियर स्केल रहता है, एक ऐसा हॉरिजॉन्टल रहेगा, एक वर्टिकल भी रहेगा, और एक सर्कुलर स्केल भी रहेगा। तो सर्कुलर स्केल जो है, जस्ट अ मिनट, आपको आवाज़ का डिस्टर्ब नहीं हो रहा है ना, वो लोग बाहर थोड़े बात कर रहे हैं, आ रहे क्या आवाज उनका? नो सर, हाँ बराबर। नहीं उनका नहीं आवाज आ रहा है ना, वो बात कर रहे हैं, हाँ वो मुझे आ रहा है, मुझे आ रहा है, लेकिन ये अपना माइक्रोफोन सिस्टम होने के कारण आपको नहीं आ रहा है, मतलब रहने दो, मैं तो उनको बता सकता था मैं। हाँ तो ये है, बिगर साइज होल्स कैन बी सीन एंड इट्स डायमेंशंस कैन बी मेजर्ड, एंड हियर यू कैन सी दिस हैंडविल, यू कैन सी फ्रॉम दिस हैंडविल दिस स्लाइड, दिस ऑब्जेक्ट कैन बी मूव्ड हियर एंड हियर इन दिस डायरेक्शन। अगर बड़ा साइज ऑब्जेक्ट है तो एकदम स्क्रीन में नहीं आएगा ना, तो विच पोर्शन यू हैव टू सी दैट विल कम जस्ट बिलो दिस दिस वन व्हाट वी कॉल लेंस, जस्ट अंडर लेंस, तो अंडर लेंस में एक बार उसके रेंज में आ जाएगा तो इसमें दिख जाएगा आपको। तो ये दो स्लाइड्स रहेगा लॉन्गिट्यूडनल स्लाइड के लिए, एक हैंडविल है, ये हैंडविल दिखने के बाद ऐसा टेबल ये डायरेक्शन में घूम सकता है, और इधर सामने एक हैंडविल है, इससे आपका जॉब क्रॉस जाएगा, मीन्स टूवर्ड्स द मशीन एंड अवे फ्रॉम द मशीन, ऐसा ओके। तो ये जाएगा, तो ये एक अपना है, और इसमें भी आपका डिस्प्ले है, प्लस माइनस कितना आगे पीछे जा रहा है, ये भी आपको कितना आगे जाना है कितना पीछे आना है ये भी कंट्रोल यहाँ पे कर सकता है, ऐसा मॉडर्न मशीनरी में अवेलेबल है। अपने पास जो है इसमें वो फैसिलिटी नहीं है, उसकी ज़रूरत नहीं है अपन को, क्योंकि हमको क्या है कि एक्चुअली यहाँ पे जो शेडो आ रहा है उसका डायमेंशन मेजर करना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसका ऑप्टिकल प्रोफाइल प्रोजेक्टर है, इसी का बड़ा भाई है टूल मेकर्स माइक्रोस्कोप। इसमें थोड़ा सा और स्लाइड्स है, रोटरी स्लाइड्स वगैरह अवेलेबल है, रोटरी टेबल, माइक्रोमीटर स्क्रू है, जैसे प्रोफाइल प्रोजेक्टर को ऑप्टिकल प्रोजेक्टर को रहते हैं वैसे ऑप्टिकल हेड है यहाँ पे, और यहाँ पे स्क्रीन पे भी दिखता है, और ऐसे आईपीस में भी दिखता है, मतलब इसमें दो फैसिलिटी है, स्क्रीन पे एक बड़ा ऑब्जेक्ट आपको दिखेगा, प्लस आईपीस में भी हमको दिखेगा कि वो कितना बड़ा है। तो यहाँ पे हमको 10x एंड 25x एंड 50x, तो 50x तक आप देख सकते हैं टूल मेकर माइक्रोस्कोप में, यानी ये बड़े साइज में अवेलेबल है। ये मतलब अपना जो मेटेलोग्राफ हम लोग या इसमें देखते हैं ना, मटेरियल साइंस में जो बड़े बड़े माइक्रोस्कोप है ना, कि माइक्रोन लेवल का भी आपको दिखेगा, उसमें और ऑप्टिकल प्रोजेक्टर के बीच की स्टेज है ये टूल मेकर माइक्रोस्कोप, मतलब हम लोग स्क्रीन पे भी देख सकते हैं और आईपीस में भी देख सकते हैं, तो ये दो पैरेलल अरेंजमेंट टूल मेकर माइक्रोस्कोप में, तो इसीलिए ये थोड़ा सा और एक्यूरेट है। अपने प्रोफाइल प्रोजेक्टर भी एक्यूरेट है, लेकिन इसमें खाली स्क्रीन में देख सकते हैं, हम लोगों आईपीस में नहीं देख सकते, इसमें आईपीस की भी फैसिलिटी है। तो ये डबल एडवांटेज इसमें मिलता है टूल मेकर माइक्रोस्कोप में, ऐसा। तो इसकी थोड़ी सी अरेंजमेंट अलग है, तो इस टाइप का माइक्रोस्कोप हम हमारे मेटलर्जी लैब में देख सकते हैं। तो ये ऑप्टिकल अरेंजमेंट सेम ऐसा ही, यहाँ आके बड़ा ये हो जाएगा,
फिर अंदर का जो ऑप्टिकल सिस्टम है ये ऐसा ही है, यहाँ आके फिर यहाँ भी एक रिफ्लेक्टर है और यहाँ से आपका रिफ्लेक्ट हो जाएगा, मतलब ऑप्टिकल रेज विल पास इन वेरियस डायरेक्शन बाय रिफ्लेक्टिंग रिफ्लेक्टर मिरर ऑफ 45 डिग्री, देन इट विल चेंज द डायरेक्शन टू 90 डिग्री बिकॉज एंगल ऑफ इंसिडेंस 45 एंड एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन विल बी 45 डिग्री। तो यहाँ से ऐसा अंदर पूरे मिरर अरेंजमेंट है ये सब अंदर, और इधर पैरेलली एक ऐसा लेंस का मैग्नीफाई होके आप लोग उसका इमेज देख सकते हैं, ये भी पैरेलल ऑप्टिकल अरेंजमेंट आईपीस के लिए है और ये एक स्क्रीन के लिए। आप यहाँ पे ऑप्टिकल प्रोफाइल प्रोजेक्टर जो है उसमें सिर्फ आपको स्क्रीन पे आ जाएगा इमेज, टूल मेकर में आप आईपीस में भी देख सकते हो। तो इसके बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन मैंने लिखा है यहाँ पे, आप लोगों को यूज हो जाए इसका, जो भी मैं वर्बली बोल रहा हूँ यही इसमें स्टेटमेंट्स में लिखे हैं इसे। तो अपने यहाँ ये स्पेशल इंस्ट्रूमेंट का एक चैप्टर है पूरा। टूल मेकर माइक्रोस्कोप में इन्वर्टेड इमेज नहीं दिखेगा ना? इन्वर्टेड इमेज नहीं दिखेगा, वो इन्वर्टेड इमेज न आने के लिए अंदर ही अरेंजमेंट है, इसीलिए तो वो बार बार घुमा रहे है ना, अंदर जो बार बार इमेज घुमा रहे वो स्ट्रेट होके आए इसलिए। हाँ सिर्फ एक तुम सिर्फ एक बार जब जाओगे ना तो वो उल्टा आएगा, मतलब यहाँ का पॉइंट यहाँ आता है वो अपर्चर में से जाके वो तो उसी को बाद में घुमाते, इसलिए ये मिरर के अरेंजमेंट है पूरी की ताकि आपको वो सीधा देखे, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं किया तो फिर वो साइज बहुत बड़ी है ये इंस्ट्रूमेंट की, इसको तुम उल्टा नहीं घुमा सकते, ये मोबाइल नहीं है ना, ये पूरा इंस्ट्रूमेंट अपन उल्टा कैसा करेंगे, तो इट इज नॉट पॉसिबल, दैट्स व्हाई दिस मिरर अरेंजमेंट एंड ऑल्सो प्रिज्म अरेंजमेंट इज देयर। तो प्रिज्म से भी कभी कभी वो ट्विस्ट हो जाता है, तो एक में उल्टा होगा, स्टार्टिंग में उल्टा होता है, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे है ना, वो स्टार्टिंग में है ना यहाँ पे, यहाँ देखो यहाँ पे वो उल्टा होता है, यहाँ पे उल्टा होता है, यहाँ पे उल्टा होता है, देखो यहाँ पे उल्टा है और यहाँ फिर सीधा हो जाता है, यहाँ पे फिर सीधा हो जाता है, तो इसीलिए प्रिज्म की अरेंजमेंट उन्होंने की है ये पोर्शन में और एंड रिफ्लेक्टर्स के, यहाँ पे उल्टा हो जाता है, देखो ये क्रॉस होके गया ना, ये देखो इधर का रे ये डायरेक्शन में गया, इधर का रे ये डायरेक्शन में गया, तो ये उल्टा हो जाता है, यहाँ सीधा होके आता है ऐसा। तो दैट इज टेकन केयर बाय द इंस्ट्रूमेंट मेकर, वो उसमें बड़े तज्ञ है ऑप्टिकल के साथ बहुत। पीछे के साइड में जाएंगे, हाँ ये ना, हाँ क्या इसके भी पहले यही ना, यही सर इसमें, हाँ। जो एक इसमें जो इल्यूमिनेटिव मिरर है वहां पे, हाँ बोल ना, इल्यूमिनेटिंग मिरर ये वाला ये, हाँ नीचे का जो है ना, हाँ पे उल्टा हो जाएगा ना इमेज, बराबर है ना, हाँ ये क्या यहाँ जो आया ना, ये यहाँ आया, यहाँ ये इधर आया, ये इधर आया और ये इधर आया, अभी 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 ये अपने मिरर यहाँ जा रहा है, लेकिन यहाँ टिल्ट मार रहे ना, देखो यहाँ भी टिल्ट मार रहा है, ये देखो यहाँ भी उल्टा हो रहा है, ये देखो इधर का रे इधर गया और इधर का रे इधर गया ऐसा, ये सर, देखो हाँ सर जो फर्स्ट लेंस है वहां पे तो उल्टा नहीं हो रहा है ना अपना इमेज, कौन सा यहाँ पे ना, नहीं नीचे वाला जो इल्यूमिनेटर यहाँ पे ना, ये इधर हो रहा है, इधर हो रहा है उल्टा, तो सर वो एक बार उल्टा हो गया करेक्ट वहाँ, हाँ लेकिन वो प्रिज्म टेक्स केयर अच्छा प्रिज्म टेक्स केयर अबाउट इट, और इन्वर्शन के लिए और डिटेल अंदर रहेंगे तो सब इन्होंने तो दिखाया ना यहाँ, प्रिज्म टेक्स केयर ऑफ दैट। Okay. सर क्योंकि हमने जो यूज किया था ना वहाँ पे इन्वर्टेड दिखा रहा था, इन्वर्टेड तो इमेज इन्वर्टेड था, तो इमेज इन्वर्टेड था ना, तो हम अभी अपना देखेंगे अंदर क्या है, मतलब अंदर उन्होंने क्या किया है, अपने अपने जो करंट अभी जो खरीदा है उसमें क्या है वो देखना पड़ेगा हमको। तो हमको देखो क्या होता है ना, अभी तक हमने जो भी इमेज ये देखा है अंदर ऑब्जेक्ट ब्लेड का राइट साइड ऊपर का स्लाइड और नीचे का स्लाइड दोनों सेम है, तो वो केस में हम लोग जज नहीं कर पाए एक्चुअली। तुमने ये अच्छा पॉइंट उठाया कि अभी हम लोग जब चेक करेंगे ना तो ऐसा असिमेट्रिक इमेज देखेंगे, मतलब ऐसा इमेज देखेंगे कि एक सामने वाले साइड में कॉन्वर्जिंग इमेज रखेंगे, अभी अगर कॉन्वर्जिंग इमेज स्क्रीन में उल्टा आता है नीचे, हाँ तो हम समझेंगे वो उल्टा है, हाँ
तो अभी अभी तक हमने देखो कॉइन देखे वो भी सिमेट्रिक थे, बाद में ब्लेड देखे वो भी सिमेट्रिक थे, तो ये पॉइंट हम एक्चुअली वो अरेंजमेंट कैसा है वो इमेज आने के बाद ही देखेंगे अभी, तो वो मशीन चालू करके हम लोग देखेंगे। यहाँ पे इधर एक उल्टा होते हुए दिख रहा है एंड प्रिज्म इज टेकिंग केयर, तो हमको वो सीधा का सीधा मिल गया वैसा का वैसा, हो सकता है कि शायद हमारा, लेकिन लेकिन हमको ऐसा याद है कि जब हमने वो जो लॉयन था ना हमारे कॉइन का, वो लॉयन लॉयन सीधा देखा है हमने रिफ्लेक्शन इमेज में, तो रिफ्लेक्शन नहीं सॉरी रिफ्लेक्शन हाँ ऊपर से लाइट डाला था और वो भी यहाँ से ही पास हुआ था, मतलब यहाँ से लाइट डालने के बाद हाँ ये भी वहां से ही पास हुआ था, मतलब वो तो सीधा आया था लायन वो टाइम, मतलब मेरा वो पहले वाला ऑप्टिकल प्रोजेक्टर वो जो इसका था स्पेक्ट्रॉन का, अभी इन्होंने नया खरीदा है तो हम लोग देखेंगे इसमें, स्पेक्ट्रॉन का यूज किया है मैंने और उसके पहले मिट्टू टोयो का था, मतलब मैंने भी मिट्टू टोयो का यूज किया है सर। तुमने मिट्टू टोयो का यूज किया तो उसमें उल्टा आता है क्या? उल्टा तो हो सकता है कि हम चेक करेंगे, इट इज पॉसिबल ना, इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन। उल्टा अगर आता है तो फिर हमको फिर क्या करना पड़ेगा मालूम है क्या? इमेज ऑब्जेक्ट उल्टा रखना पड़ेगा, वो देखेंगे हम लोग क्या। लेकिन यहाँ पे भी ऐसा कर सकते हैं, इसको और एक बार कॉन्वर्स करके फिर डाइवर्स कर सकते हैं अंदर, लेकिन यहाँ पे तो दिखाया नहीं है, यहाँ पे ही हो रहा है वो ट्रांसफर, ये तो ऊपर को ऊपर से सीधा जा रहा है, यहाँ पे चेंज हो रहा है, ट्रैक्शन बोलते हैं ना हम लोग, गाड़ी एक नंबर पे जाती है स्लो की फास्ट पे, वैसा ये दिख रहा है, देखो ये ट्रैक्शन है यहाँ पे, वाफर चर से जाता है। वेरी गुड क्वेश्चन, गुड गुड गुड, वेरी नाइस। तो ऐसा चौकन्ना होना जरूरी है, मुझे भी ध्यान में नहीं आया, मैंने समझा वो एक एक बार नीचे हो रहा है तो वो अंदर हो रहा है, प्रिज्म में शायद कुछ हो रहा है, वो देखेंगे हम लोग। जस्ट अ मिनट, ये देखो ऑप्टिकल सिस्टम ऑफ टूल मेकर माइक्रोस्कोप पूरी यहाँ पे डिटेल, इसमें अगर बुक का मटेरियल नहीं मिलेगा तो भी चलेगा, ऑप्टिकल प्रोफाइल प्रोजेक्टर का आप लोग अपने मन से तैयार करना तब तक। हाँ ये देखो ये टूल मेकर माइक्रोस्कोप का अंदर का पूरा स्ट्रक्चर, ये देखो बच्चों, ये देखो इन्वर्टिंग प्रिज्म, ए बगरे बाबा अभी कौन बच्चे ने पूछा था ना, ए बगरे यहाँ से इन्वर्ट हो रहा है, यहाँ से इन्वर्ट हो रहा है और ये प्रिज्म में इन्वर्ट हो रहा है, प्रिज्म में भी कैसा हो रहा है मालूम है क्या? देख ये इधर गया टेढ़ा, हाँ ये इधर टेढ़ा हो गया, हाँ वो ये प्रिज्म में आपस में रिफ्लेक्शन वगैरह करके जब वो आउटलेट छोड़ देता है ना तो वो उल्टा करके फिर सुलटा करके, मतलब पहले सुलटा है उसको उल्टा करेगा फिर सुलटा करेगा, तो ये प्रिज्म उसी के लिए उन्होंने डाला है, तो इसका मतलब क्योंकि मैंने एक आदमी से डिस्कशन में सुना था वो प्रिज्म उसी के लिए, कंपनी मैन्युफैक्चरर ने मुझे बोला था वो प्रिज्म टेक्स केयर ऑफ दैट, तो इधर ये केस में वो ले रहा है देखो, और ये अपना 45 डिग्री के लिए ये देखो ये यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे भी वो आईपीस वाला पैरेलल एक ऑप्टिकल सिस्टम, इसको पैरेलल सिस्टम ऑप्टिकल वाला एक है आईपीस जो दिखता है ना, तो वो यहाँ पे दिखाया नहीं है, एक ही सिस्टम दिखाया है, वो जो स्क्रीन को जाने वाला जो है ना वही दिखाया है, वो पैरेलल एक सिस्टम इधर में रहते हैं ना इसका इसका आईपीस का, वो उसमें दिखाया नहीं अभी, तो ठीक है हम जितना दिखाया उतना हम लोग करेंगे और उतना तुमको जो जो ये किया है उसके हिसाब से मार्क मिलेंगे आपको फुल, क्योंकि जितना मटेरियल हमारे पास अवेलेबल है उतना ही हम लोग स्टडी करेंगे ना, तो ये कंपनी कैटलॉग वगैरह लेके ये मैंने आई हैव ट्राई टू डू दैट एप्लीकेशन ऑफ टूल मेकर माइक्रोस्कोप, नेट पे ढूंढते ढूंढते अच्छा मटेरियल मिला तो मैंने ये आपके लिए तैयार किया, ये रिसेंट मेरा डेवलपमेंट है, पहले तो इतने करने की जरूरत नहीं थी, प्रिपरेशन अपने बुक्स में सब रेडी नोट्स वगैरह थे, लेकिन ये आपके लिए अभी कोरोना टाइम में थोड़ा सा काम किया मैंने ये पीपीटी का, तो ये एप्लीकेशन हाँ अभी है ये गियर टूथ वर्नियर, तो एक मिनट कितने बजे हम देखेंगे, टाइम कितना हो रहा है बच्चों? जस्ट अ मिनट मैं आता हूँ यहाँ पे, 10:15 हो गया सर, ना ज़्यादा टाइम ज़्यादा, ये गियर टूथ वर्नियर है ना हम उसमें ही करेंगे, किसमें मालूम है क्या? एक्सपेरिमेंट है ना अपना एक्सपेरिमेंट में गियर टूथ वर्नियर का पूरा डिटेल हम लोग करेंगे, तो उसी टाइम ये करेंगे, ये थ्योरी में लेने की जरूरत नहीं क्योंकि अपने दो प्रैक्टिकल सेशन है, उसमें अगला एक्सपेरिमेंट अभी गियर का ही है ना, तो गियर टूथ वर्नियर का सब फंक्शन एडेंडम वगैरह एक बार पढ़ के आओ, तो हम लोग वो फॉर्मूला देखेंगे एट स्टैंडर्ड विड्थ का और स्टैंडर्ड हाइट का अप टू एडेंडम हाइट का, ये फॉर्मूला हम लोग देखेंगे उस एक्सपेरिमेंट में, तो
तो आज अपना सेशन हो गया यहाँ पे नया इंस्ट्रूमेंट चालू करने के पहले इट विल टेक 10-15 मिनट तो आप लोगों को छोड़ देते हैं। एक अटेंडेंस मैं ले लेता हूँ, 30 लोग आ गए आज, एक मिनट हाँ डाउनलोड अटेंडेंस शीट। डाउनलोडिंग बोल के इधर आ जाए, इमेज ही नहीं आ रही क्या? जस्ट अ मिनट बच्चों रुको, मैं जरा चेक करता हूँ आपका हुआ है क्या नहीं, और नहीं तो फिर से आप जाओ मत। जस्ट अ मिनट हाँ, नेट स्लो है, थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है आज। आई विल चेक इट एंड देन यू गो। जस्ट अ मिनट, डाउनलोड्स जस्ट नाउ डाउनलोडेड, जस्ट नाउ बोला है मतलब हो गए हा? इस जस्ट अ मिनट आई विल शो यू, ये चेक करेंगे हम लोग एक बार एंड देन यू गो। मीटिंग अटेंडेंस लिस्ट 10-15 हाँ यही है। जस्ट अ मिनट बच्चों, एक मिनट, टी वाई एम क्यू सी थियरी हाँ आया, आज आ गया देखो 24-8 का। आप लोग जरा देख लो आपका स्टेटस, ये देखो ये ऐसा दिखता है, रोल नंबर नहीं आता बाद में, वो एंट्री करते टाइम हमको बहुत बहुत तकलीफ होता है क्योंकि वो उधर जो LMS में ना ऐसा सिक्वेंस में नहीं है, और यहाँ तो एटलीस्ट आपका नाम थोड़ा ऊपर आता है, मतलब फिर भी नहीं नहीं यहाँ भी पैटर्न नहीं है वैसा। ये देखो जैसा टाइम पे आया तुम लोग, फिर हम लोग क्या करते हैं यहाँ ऐसा यस को सिलेक्ट करके A to Z यहाँ पे कर लेते हैं, तो यहाँ पे नेम वाइज तुम्हारे फर्स्ट नेम वाइज नेम आता है तो ढूंढने में अच्छा जाता है, बट इन LMS है ना, LMS में सिक्वेंस में नहीं है, तो कल एक अटेंडेंस मेरे को एंट्री करने को बहुत टाइम लगा एंड देर इज नो रोल नंबर यार। सो यू कैन सी हियर योर नेम्स, ये सब आगे ऊपर भी नीचे करते है, देखो आप लोगों का नाम देखो सबका है इधर। सर तो जो नेट के इश्यू से लेफ्ट हो जाते हैं वो कौन सा नेट के इश्यू के वजह से लेफ्ट होके ज्वाइन होते थोड़े टाइम के बाद वो चलता है? हाँ वो आता है ना टाइम, ये के इधर आता है ना तुम्हारा टाइम। हाँ सर वो इसके लिए बोल रहा, लेफ्ट ज्वाइन आ रहा है ना तो उसके लिए। हाँ हाँ नहीं नहीं थोड़ा सा आपका आपका इसमें आ जाता है ना, वो चलता है ना, इसीलिए तो मैं दो लेता हूँ। मैं दो लेने का कारण क्या है मालूम है क्या, वो कभी कभी लाइट जाते हैं ना उससे डर बैठा है मन में, तो बच्चों को मतलब आके भी उसका एडवांटेज नहीं मिलता है। एक दिन लेट ऐसा हो गया थ्रू आउट द सेशन लाइट नहीं आई, PE का लेक्चर था, फिर जो पहले स्टार्ट के बच्चे थे उसका मैंने लिया था, वो अच्छा हुआ, और बाद में कुछ बच्चे ने जो आए थे सेशन में उन्होंने मेल किए तो उनका मैंने मैन्युअली एंट्री किया, वो बहुत कटकट है वो सब एंट्री करना वगैरह, उसका टाइमिंग का तो नहीं आया कब आता है कब, वो तो नहीं आएगा, प्लस उनके पास के रिकॉर्ड को भी मैच होना चाहिए, तो मैंने उसका एक फोल्डर ही बनाया लेट आने वाले लोग मेल से लिए मैन्युअली सब टाइप किया मेरा, बहुत एक डेढ़ घंटा गया उसमें, तो ऐसा होता है, इसलिए लाइट है मतलब अपना आधा काम हो गया। तो अभी ये देखो ये एक मिनट सेव करता है, सेव हो गया CS भी एक फॉर्मेट रहता है इसका आपके इसका, तो XLS में एक कॉपी अपना सेव हो गया। चलो ठीक है, मतलब नाउ व्हाट वी विल डू, वी विल स्टॉप आवर दिस वन रिकॉर्डिंग बंद करना है, मैं भूल गया एक मिनट, स्टॉप रिकॉर्डिंग देन जस्ट अ मिनट।